तो हेलो गाइस, हमारे यहाँ न्यू माइन ओपन हुई है। हाँ गाइस, आप देख सकते हैं यहाँ पर न्यू माइन ओपन हुई है जहाँ पर मैं आया हूँ। और आप देख सकते हैं यहाँ पर भाई वाइट माल निकला हुआ है और ये माइन न्यू ओपन हुई है और शाम का टाइम है। आप देख सकते हैं सूर्य है जो अस्त होने को आया है और भाई हम शाम के टाइम पर यहाँ आए हैं। और सामने जो आपको पहाड़ी दिख रही है, हाँ गाइस, जो आपको दूर पहाड़ी दिख रही है वो है अरावली की पहाड़ी। हाँ गाइस, इसको अरावली की पहाड़ी बोलते हैं, जो भी राजस्थान से होकर गुजरात तक गई हुई है। और आप देख सकते हैं ये माइन जहाँ पर ओपन हुई है और ये इस माइन का रास्ता है और सामने खड़ी हुई इस माइन की मशीन। हाँ गाइस, ये मशीन है, आप देख सकते हैं जो कि 210 मशीन है और वो टाटा हिटाची की है, जिसकी स्टिक अभी खुलकर काम होने गई हुई है। आप देख सकते हैं ये मशीन है 210 है, वो भी टाटा हिटाची की, जिसकी भाई स्टिक खोलकर काम करने के लिए भेजा हुआ है।